दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे गहरा और शायद सबसे रहस्यमयी महासागर, जिसकी लहरें शांत जरूर हैं, लेकिन इसकी गहराई में छुपा है एक रहस्यमयी संसार। ये है प्रशांत महासागर। यह धरती का सबसे बड़ा महासागर है। यह अकेले ही पूरे ग्रह की सतह का लगभग 1/3 हिस्सा घेरता है। इसकी लंबाई 15,500 किलोमीटर से ज्यादा है। प्रशांत महासागर में ही है दुनिया की सबसे गहरी जगह, मारियाना ट्रेंच, जो लगभग 11,000 मीटर गहरी है। यह इतनी गहरी है कि अगर आप माउंट एवरेस्ट को उल्टा रख दें तो भी वो पानी की सतह तक नहीं पहुंचेगा। पैसिफिक की गहराइयों में ऐसे जीव पाए जाते हैं जो आज भी वैज्ञानिकों के लिए एक रहस्य हैं। कुछ जीव अंधेरे में चमकते हैं, कुछ इतने विशाल होते हैं कि उनकी फोटो देखकर यकीन नहीं होता। कमेंट में बताइए, क्या आप मैरियाना ट्रेंच के रहस्य जानना चाहेंगे?